आज यूकेटीप्लेसी की साइड से एक बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है और यहाँ पे ये अपडेट हुआ है कि जो कनिष्क साई का जो बीच में इसका रिजल्ट आया था, तो इसका जो टाइपिंग टेस्ट है, जो कनिष्क साई का जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब है उसकी डेट यहाँ पर आ चुकी है। और ये बहुत ही बड़ी अपडेट है क्योंकि यहाँ पर जितने का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है तो उनका यहाँ सभी का यहाँ पर टेस्ट होना है। तो आज यहाँ पे उनका अपडेट आ चुका है, यहाँ 11 मई को आज ही यहाँ पर अभी कुछ देर पहले ही यहाँ पर ये अपडेट आया है कि इनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब कब होगा। तो फ्रेंड्स, इन्होंने यहाँ पर ये लिखा है कि जो टंकन परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों की औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग की विज्ञप्ति संख्या 40 जो दिनांक 29 अप्रैल 2022 द्वारा आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जा चुकी है। तो यहाँ पर जो डेट है इन्होंने यहाँ पर ये आ चुकी है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कनिष्क सहायक और डाटा एंट्री ऑपरेटर और रिकॉर्ड कीपर और पेशकार, जो इनकी जो टाइपिंग टेस्ट है तो ये 31 अक्टूबर 2021 को इसका एग्ज़ाम हुआ था, लिखित परीक्षा हुई थी। और इसका जो टाइपिंग टेस्ट होगा फ्रेंड, ये यहाँ पर 30/5/2022 से लेके 1/6/2022 तक इसका टाइपिंग टेस्ट होगा। यानी 30 मई से ही यहाँ पर इनका टाइपिंग टेस्ट शुरू होने जा रहा है और इनका जो 1 और 6 तक इनका 2022 तक इसका टाइपिंग टेस्ट चलेगा। और इसका जो ये कहाँ पर होगा, इसका निर्धारित स्थान कहाँ पे ये है, सिद्धार्थ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन कंप्यूटर लैब नियर IT पार्क दोबाची, ये है शस्त्रधारा रोड देहरादून में। फ्रेंड्स, यहाँ देहरादून में यहाँ पे इनका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो भी सिद्धार्थ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन कंप्यूटर लैब में। तो ये फ्रेंड डेट आ चुकी है, तो आप फ्रेंड्स अपनी तैयारी बनाए रखिए क्योंकि टाइपिंग बहुत ही कम दिन बचे हैं। क्योंकि यहाँ पर 30 मई से ही यहाँ पर स्टार्टिंग इनकी टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। 30 मई से यहाँ पर 1 जून 2006 के बीच तक इनका पूरा टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। तो इसकी डेट फ्रेंड्स अब आ चुकी है और आपको इसका तैयारी में लग जाइए क्योंकि टाइपिंग का बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है। तो यहाँ पर ये लिखा है फ्रेंड्स कि टंकन परीक्षा में सम्मिलित समस्त अभ्यर्थियों की टंकन परीक्षा प्रवेश हेतु प्रवेश पत्र से आयोग की वेबसाइट पर दिनांक 23/5/2022 को प्रसारित कर दी जाएंगे। जिनका इसमें हो रखा है तो उनका एडमिट कार्ड यहाँ पर 23 मई को यहाँ पर उनकी वेबसाइट पे शो हो जाएगा। तो आप वहाँ से यूकेटीप्लेसी की साइट से अपना जो एडमिट कार्ड यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही एक बहुत बड़ी अपडेट है, तो आप अपनी टाइपिंग में लग जाइए अभी से क्योंकि बहुत ही कम समय बचा हुआ है। तो फ्रेंड्स, यही एक अपडेट थी। तो ऐसे अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तब तक के लिए धन्यवाद।